अस्सलाम वालेकुम मैं हूं अमन साद वेलम बैक टू माय चैनल मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे आज मैं आप लोगों के साथ चना बिरयानी की रेसिपी शेयर करूंगी बीफ की बिरयानी बहुत खाली होगी और चिकन की बिरयानी तो खाते ही रहते हैं ये इतनी मज़ेदार बिरयानी है कि आप बाकी सारी बिरयानियाँ भूल जाएंगे बहुत आसान है और जल्दी बनने वाली बिरयानी है तो चलें रेसिपी की तरफ चलते हैं जिसके लिए मैंने एक पैन में ऑयल लिया है आधा कप से थोड़ा सा कम ऑयल लिया है मैंने और उसको गर्म कर लिया है उसके बाद एक खाने का चमचा लहसन अदरक का पेस्ट शामिल किया है उसको बस चंद सेकेंड के लिए मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई कर लूँगी उसके बाद कुछ मसाले डालने हैं जिसमें है साबुत ज़ीरा आधा खाने का चमचा बाद का फूल एक अदद, लाल मिर्चों का पाउडर एक चाय का चमचा या हसबे जयका भी डाल सकते हैं आप धनिया पाउडर आधा खाने का चमचा नमक आधा खाने का चमचा या हसबे जायका ज़ीरा पाउडर आधी चाय का चमचा गरम मसाले का पाउडर आधी चाय का चमचा हल्दी पाउडर एक चौथाई चाय का चमचा ब्राउन प्याज दो से तीन खाने के चमचे मैंने डाले हैं आप पहला स्टेप ये भी कर सकते हैं कि ऑयल में पहले छोटी एक प्याज या दरम्यी साइज़ की प्याज को ब्राउन कर लें जब वो ब्राउन हो जाए तो बाकी सारी ये चीज़ें डाल दें फिर आपको ब्राउन प्याज नहीं डालनी पड़ेगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे मैंने उसको चॉप करके शामिल कर दिया है और उसको अब मैं मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करूँगी कि बस टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए अभी मैंने आँच तेज रखी है थोड़ी देर में मैं मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको फ्राई करते हुए ढक दूंगी कि ये सॉफ्ट हो जाए थोड़ा सा पानी डालूंगी एक चौथाई कप और ढककर मैं तकरीबन पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी मीडियम टू लो फ्लेम पे कि टमाटर सॉफ्ट हो जाए ढक दिया मैंने इसको पाँच मिनट हो गए थे तो मैंने इसकी लेट हटाई है टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं तो उसकी मैं भुनाई करते हुए इसको उसका पेस्ट बना लूँगी स्पून की मदद से ही इस तरह प्रेस करूँगी कि सारे टमाटर घुल मिल जाएँ और प्याज तो मैंने बाजार की ब्राउन प्याज ही डाली है तो उसको घुलने मिलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बस जब मसाला तैयार हो गया है तो मैंने उसके अंदर एक कप उबले हुए चने शामिल किए हैं चनों को उबालते हुए भी मैंने इसके अंदर पानी डाला था तो अब उस हिसाब से नमक शामिल कीजिएगा चार मैंने तकरीबन हरी मिर्चें डाली हैं और उसको तेज़ आँच पर थोड़ी देर के लिए फ़्राई करूँगी तकरीबन दो तीन मिनट के लिए मैंने इसको फ्राई किया है कि चनों में मसाले सारे रच बच जाएँ उसके बाद मैं इसके अंदर आधा खाने का चमचा लीमू का रस शामिल कर रही हूँ और इसको भी मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी देखें तेल ऊपर आना शुरू हो गया है तो मसाले अच्छी तरह भुन गए हैं मसाला तैयार हो गया है तो मैं इसको ढककर तकरीबन दो तीन मिनट के लिए इसको बस मैं दम पे पका लूँगी और इसको साइड में रख दूँगी आप लोग चनों की क्वान्टिटी बढ़ा भी सकते हैं अगर ज़्यादा चने खाते हैं तो डेढ़ कप के करीब भी डाल सकते हैं अब मैंने खुली देखची ली है उसमें खुला पानी डाल दिया है मतलब अंदाजे से मैंने चावलों के हिसाब से पानी डाल दिया है मुझे चावल उबालने हैं खुले पानी में मैं कुछ गरम मसाले डाल रही हूँ जिसमें एक दालचीनी की स्टिक है तीन हरी इलायची हैं तीन चार लौंगे और तीन चार काली मिर्चें हैं साबुत इन सारी चीज़ों को मैंने पानी में डाल दिया है एक खाने का चमचा नमक डाल रही हूँ या आप हंसबे जायका भी डाल सकते हैं और चार से पाँच खाने के चमचे कुकिंग ऑयल डाला है मैंने सिरका डाल रही हूँ मैं एक से दो खाने के चमचे और लेमन्स के स्लाइस लिए थे मैंने दो बस वो डाले हैं अगर आप लोगों के चावल टूट जाते हैं तो आप सिरका डालें उसके अंदर तो चावल आपका टूटेगा नहीं आ, खिला खिला चावल बनेगा अब मैंने तकरीबन एक पाव के करीब 250 ग्राम मैंने चावल लिए थे बासमती चावल और उसको आधा घंटे पहले मैंने पानी में भिगो दिया था पानी उसका निकाल के इस पानी में शामिल कर दिए हैं अच्छी तरह धो के भिगोए थे फिर पानी निकाल के इसके अंदर डाले हैं और उसको बस में चावल पूरे पक जाएँ जब तक मैं इसको उबालूंगी बहुत से लोग नाइन्टी परसेंट तक चावल पकाते हैं लेकिन मैं तकरीबन पूरे ही पका लेती हूँ उन्नीस बीस कनी होती है तो फिर निकाल लेती हूँ चावल अच्छी तरह पक गए थे तो मैंने उसको छन्ने से छान लिया था मतलब पानी निकाल लिया था एक छन्ने में रख दिया था जब पानी निकल गया है तो मैंने एक लेयर पहले उसी पैन में चावलों की लगाई है उसके बाद जो छोलों का ग्रेवी तैयार की थी मतलब चनों का मसाला जो तैयार किया था वो लगा दी है उसकी एक लेयर मैं तकरीबन सारे ही डाल दूंगी इसमें क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लेयर्स नहीं लगा रही हूँ ये चावल ज़्यादा नहीं बनाने मुझे कुछ हरे धनिए के पत्ते डाले हैं ब्राउन प्याज डाली है थोड़ी सी आप अदरक भी डाल सकते हैं लेमन के स्लसेज भी और डाल सकते हैं आपकी मर्जी है उबले हुए चावल जो मैंने बचाए थे आधे डाले थे पहले सारे नहीं डाले थे आधे मैंने ऊपर डाल दिए हैं और अच्छी तरह उसको लेवल कर लिया है मतलब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हर जगह के एक ही जगह ना ठहर जाए चावल और धनिया के पत्ते डाले हैं ऊपर से चॉप करके ब्राउन प्याज डाली है आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी पुदीना या अदरक भी डाल सकते हैं इसके अंदर थोड़ा सा मैंने तकरीबन दो खाने के चम्मच पानी लिया है उसमें एक चौथाई चाय का चम्मच दर्दे का रंग डाला है उसको अच्छी तरह घोल लिया है और जगह जगह मैंने उसको डाल दिया है और एक साइड पे मैंने दो खाने के चम्मच तकरीबन कुकिंग ऑयल डाला है सिर्फ़ एक साइड पर ही डाला है सब जगह नहीं डाला है उस और अब मैंने दम पे रख दिया है आठ से दस मिनट के लिए चावलों को आठ से दस मिनट हो गए थे तो मैंने चूल्हा बंद कर दिया था उसके भी दस मिनट बाद मैंने लेट लेट हटाई है आप भी इसी तरह कीजिएगा दस मिनट बाद जब हम लेट हटाते हैं तो चावल ठहर जाते हैं और खिले खिले चावल बनते हैं देखें कितना परफेक्ट रंग और परफेक्ट चावल खिले खिले बने हैं और जायके में तो ये बहुत ही कमाल होते हैं आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा बस अब मैंने इसको डिश आउट कर लिया है रायते सलाद सारी लवाजमत के साथ इसको सर्व करें आपके घर वालों को बच्चों को भी सबको बहुत पसंद आएगी आप छोटी मोटी गैदरिंग्स में भी इसको बना के सर्व कर सकते हैं गोश्त तो बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है अगर आपके पास चने उबले हुए हैं तो आप बहुत आसानी से और बहुत जल्दी इस बिरयानी को बना के तैयार कर सकते हैं अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करें तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए अल्लाह हाफिज़